बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फरीदुल्लाह ख़ान और आप देख रहे हैं खैबरनामा। नाज़रीन, आज की व्लॉग में हम बात करेंगे हालिया सैलाब से होने वाले नुकसानात और इनकी वजूहात पे। खैबर पख्तूनख्वा में 15 अगस्त के बाद आने वाले सैलाब की तबाहकारियाँ अब तक जारी हैं और इससे जो अदद शुमार सामने आए हैं वो भी इंतहाई परेशान कुन हैं। नाजरीन, इस सैलाब की वजूहात में दो बड़े वजूहात अभी सामने आए हैं, जिसमें एक जंगलात की बेदरीख कटाई और दूसरे जो तजावज़ात हैं, जो नाले नदी और दरियाओं के किनारे पर नाजायज़ तजावज़ात हैं, वो एक बहुत बड़ी वजह है जिन्होंने रास्ता रोका इन सैलाबी पानी का। और इस जंगलात की वजह से जो गर्मी के शिद्दत में इजाफ़ा हुआ है, साथ में इस गर्मी की वजह से ग्लेशियर पिघल रहे हैं और मौसम में जो क्लाइमेट चेंजेस का बार बार कह रहे हैं, दुनिया भर में पाकिस्तान वाहिद वो मुल्क है जहां दीगर ममालिक इससे मुतासिर हो रहे हैं, वहां पाकिस्तान में इससे बुरी तरह मुतासिर हो रहा है। और इसके लिए माहिरीन यही कर रहे हैं कि तजावज़ात का ख़ात्मा और जंगलात की बेदरीख कटाई पर पाबंदी लगानी है। नाज़रीन, अगर हम देखें तो एक वक्त था कि खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा जंगलात थे और इसकी जो माहिरीन ने अदाद शुमार बताए हैं, 40% पूरी मुल्क के जंगलात का 40% हिस्सा खैबर पख्तूनख्वा में था। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा की जो 12% ज़मीन है, पूरी पख्तूनख्वा की 12% ज़मीन है, उस पर जंगलात है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा तेज़ी से इसकी कटाई जारी रही और उसकी वजह से ये जंगलात में दो तीन चीज़ें इसकी कटाई की वजह से सामने आई हैं। एक तो ये हुआ कि जो गर्मी की शिद्दत है उसमें इजाफ़ा हुआ। दूसरी वजह जो टूरिज़म की वजह से बहुत सारे लोग गए तो वो भी बुरी तरह से मुतासिर हुआ। नाज़रीन, 2 दहाइयों के दौरान 25% से ज़्यादा जंगलात काटे गए हैं और इस सिलसिले में अब मज़ीद तेज़ी आएगी। अगर हम जो अदाद शुमार देखें तो 2001 में 1 से लेकर 2024 तक जंगलात के 11% हिस्सा काटा गया है और इसमें तेज़ी आ गई 2005 से 2025 के दौरान जो बेदरीख कटाई की गई वो 50% दरख्त काटे गए। नाज़रीन, इस दौरान मकामी लोगों का कहना है कि योमिया 15 से 20 ट्रक लकड़ी सूबे से बाहर ले जाते थे। इस लकड़ी को पंजाब में स्मगल किया जाता था क्योंकि यह आला किस्म की दियार और चीड़ की फी फुट कीमत 10,000 से 12,000 रुपये थी, जबकि पंजाब में इसी लकड़ी की कीमत 20 से 22,000 रुपये बताई गई। नाज़रीन, साल 2020 में खैबर पख्तूनख्वा में मौजूदा जंगलात कम होकर 20.3% रह गई, लेकिन 2023 के अदाद शुमार पर अगर हम नज़र डालें तो ये मज़ीद कम होकर 16.4% रह गई। यूँ सालाना 8,000 हेक्टेयर ज़मीन पर जंगलात काटे गए। अब आदाद शुमार के मुताबिक सरसब्ज़ और कुदरती जंगलात का 25% हिस्सा बेदरीग से काटा गया, जिसकी वजह से लैंड स्लाइडिंग, सैलाब, ज़मीन की कटाव, ख़तरनाक किस्म के सैलाब, गर्मी की शिद्दत में इजाफे की वजह से ग्लेशियर के पिघलों में तेज़ी और गर्मी में इजाफा देखने में आया है। यही वजह है कि पाकिस्तान का शुमार भी आज उन ममालिक में है जो क्लाइमेट चेंजेस से मुतासिर है। नाज़रीन, अगर हम दूसरी तरफ आदाद शुमार देखें तो जंगलात में आग लगने के वाक़यात में भी 30% इजाफा हुआ है। साल 2024-25 के दौरान अगर हम देखें तो जंगलात में आग लगने की वाक़यात 141 रिपोर्ट हुए हैं और ये बुनियादी वजह गर्मी की शिद्दत में इजाफा और ज़्यादा तादाद में जंगलात की कटाई थी। नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों पेशावर में चतराल के बाशिंदों ने यहाँ आकर एक एहतजाजी मुज़ाहिरा किया है और उन्हें तशवीश है जंगलात की बेदरीग कटाई पर, और उनका कहना है कि ये महकमे जंगलात के आला हुकाम की मिली भुगत से काटे जा रहे हैं और इसमें मुलव्वस बहुत सारे सरकारी अफसरान ये हैं
کہ وہ انہی کی ایما پر یہ جنگلات کاٹے جا رہے ہیں، اور جو پہاڑ ہے وہاں پر جنگلات ختم ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے علاقے کے لوگوں کو شدید مشکلات اور بارش، سیلاب اور زمین کے کٹاؤ کا سامنا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ حکومت اس کی انکوائری کرے اور جو افسران اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی کا آغاز کرے اور جنگلات کو بچایا جائے۔ ناظرین، اگر ہم بلین سونامی ٹری کی بات کریں تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انہوں نے جنگلات لگائے، بہت سارے پودے لگائے، لیکن اس میں زیادہ تر پودے ایسے ہیں جس کے بارے میں ماہرین کا کہنا ہے کہ یوکلپٹس کے درخت لگائے ہیں جو زمین کے لیے، جو زرخیز زمین کے لیے نقصان دہ ہے۔ ناظرین، کسی اور ولاگ میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، لیکن جانے سے پہلے یہ چینل لائک کریں، سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔